बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं नाज़रीन? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज की वीडियो बहुत ही ख़ास और उम्दा है क्योंकि बहुत ज़्यादा लोग परेशान हैं। जिन लोगों को बहुत ज़्यादा गैस का मसला है और उनको डकारें बहुत ज़्यादा आती हैं और खाना खाने के बाद भी डकारें खट्टी आना शुरू हो जाती हैं। यही वजह है कि हमारे मैदे का मसला होता है, हमारे पेट में गैस होती है और लोग जब गैस खारिज नहीं होती तो बहुत ज़्यादा उनकी परेशानी आती है। आज इसका मसला हल होने वाला है। जिन लोग परेशान हैं तो उनको जो है ये गैस का मसला भी हल होगा, उनके डकारें आना बंद हो जाएंगी। खट्टी डकारें आ रही हैं या बहुत अजीब किस्म की डकारें आती हैं जिससे जो है मरीज़ बहुत ज़्यादा परेशान होता है। तो आप इंशाल्लाह ताला जो चीज़ भी खा रहे होंगे अब आपको डकारें नहीं आएंगी। आप हर चीज़ अल्लाह की नेमतें खा सकते हैं, आपकी गैस की प्रॉब्लम भी ख़त्म हो जाएगी। तो ये जानते हैं कि आपने क्या चीज़ें लेनी है और इसका इस्तेमाल किस तरह करना है। जी तो नाज़रीन, आज की इस वीडियो में मैं सबसे पहले तो ये कहना चाहूँगी कि जब भी आप कोई चीज़ खाना खाएं जैसे, तो बादी चीज़ें जो हैं उनका जो है इस्तेमाल करने से पहले आपने जो है अदरक ज़्यादा से ज़्यादा उसमें डालनी है और ज़ीरा का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करा करें क्योंकि ये चीज़ें जब इस्तेमाल करेंगे अपने खाने में तो बहुत ज़्यादा आपको फ़ायदा होगा और आप जो है बादी आपकी जो खाने की जो बादीपन है वो ख़त्म हो जाएगा। तो आपने अदरक जो है ज़्यादा से ज़्यादा कूट कर उसमें खाने में शामिल करके आपने जो है इस्तेमाल किया करें, पकाया करें। सालन अगर बना रहे हैं तो उसमें भी आपने ज़्यादा से ज़्यादा अदरक का इस्तेमाल करना है। इस तरह आपकी जो है गैस नहीं बनेगी ज़्यादा से ज़्यादा जब डालेंगे। तो ये बहुत ज़्यादा जो खाने बादी होते हैं जैसे चावल हैं वो आपने खाने में इस्तेमाल कर लिए, तो खाने में चावल जो है वो उबाल कर इस्तेमाल करेंगे तो आपको ज़्यादा बादी नहीं होगी। आपने कभी देखा होगा कि डॉक्टर जो लोग होते हैं या देसी जो दवाई इस्तेमाल करने वाले लोग होते हैं वो कभी भी जो है चावल तड़के वाले इस्तेमाल नहीं करते, उबाल कर ही खाते हैं। तो इस तरह उनका जो है बादीपन चावलों का ख़त्म हो जाता है और चावल जो है बड़ी अफादियत आपको देगी। इस तरह आपको बादीपन नहीं होगा, गैस नहीं होगी और आपको डकारें भी नहीं आएंगी। तो ये जो चीज़ें आप इस्तेमाल करेंगे तो इंशाल्लाह ताला आपकी परेशानी भी ख़त्म हो जाएगी। जैसे गोभी आपने पकाई तो उसको जो है गोभी को आलू गोभी नहीं बनाएं, आप जो है गोश्त के साथ गोभी बनाएं, बकरे का गोश्त डालें उसमें फिर गोभी का इस्तेमाल करें। आपको कभी भी जो है बादी नहीं होगी और इसमें अदरक का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे तो आप गोश्त और गोभी मज़े की भी बनती है और आप खाएंगे भी तो आपको ये प्रॉब्लम नहीं आएगी। ठीक है जी, आपने ये थोड़ा सा परहेज़ कर लेंगे तो आपकी परेशानी ख़त्म हो जाएगी। आज मैं जो नुस्खा बताऊंगी आपने ये भी साथ इस्तेमाल करेंगे तो हमेशा के लिए आपकी परेशानी ख़त्म हो जाएगी। अब आपने क्या चीज़ें लेनी है इस चीज़ों को बताने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को ज़रूर लाइक करें। जिन लोगों को मेरी वीडियो नहीं मिलती है आप मेरा नाम लिखें बाजी परवीन और उसके बाद जो है मेरे अपनी जो भी आपकी बीमारी है उसको लिखेंगे तो मेरी वीडियो आपके सामने होगी। हर आपको नुस्खे मिलेंगे, हर बीमारी का इलाज मिलेगा। इंशाल्लाह ताला आपके घर बैठे ही परेशानियाँ दूर हो जाएंगी, कहीं भी आपको जाने की ज़रूरत पेश नहीं आएगी। ठीक है जी, अब आपने इलाज करना है अपना इस दवाई से। आपने क्या चीज़ें लेनी है, इसमें का स्याह नमक आपने इस्तेमाल करना है जो कि काला नमक सब लोग जानते भी हैं और इसका इस्तेमाल करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा भी होगी। स्याह नमक जो है आपने ईमानदार बंदे से लेना है क्योंकि जब मैंने एक दफ़ा एक बंदे से मैंने दुकानदार से जब मैंने नमक लिया तो वो उसने ऐसा पत्थर दिया मुझे कि मैं कूट रही थी तो वो कूटने से भी जो है पत्थर नहीं कूट रहा था। इतना सख्त पत्थर था कि काला नमक वो लग तो रहा था मगर कूटने से जो है वो ऐसा लग रहा था जैसे पत्थर हो, पिस ही नहीं रहा था। मैंने कहा ये क्या हो रहा है। जब मैंने नमक को मुंह में डाला देखा तो मेरे मुंह में रेत आ गई। तो मैंने इतना परेशान हुई, मैंने कहा ये पत्थर मुझे दे दिया उसने दुकानदार ने। मैं फिर दोबारा उसको दोबारा दिखाया, मैंने कहा भाई ये आपने जो नमक दिया है ये तो काला पत्थर है। वो खुद शर्मिंदा हुआ कि ऐसी चीज़ें भी हैं जो 2 नंबर भी दवाइयाँ आती हैं, 2 नंबर चीज़ें आती हैं। आपने ज़रा ध्यान से काला नमक का इस्तेमाल करना है, लेना है। कहीं ऐसा ना हो आपको भी ये जो लोग हैं पत्थर दे दें और मुंह में डालें तो रेत आपके मुंह में आए। तो ये नमक जो है अपने ईमानदार बंदों से चीज़ें लेनी है जो आपको पता हो कि हमें खालिस चीज़ें देते हैं। ठीक है जी, आजकल तो जी असल और नकल की पहचान बिल्कुल नहीं रही और बड़ी परेशानी होती है चीज़ें लेने में भी। हम खुद खौफजदा होते हैं कि भी लें तो हमें जो नकल चीज़ें ना मिल जाएँ। तो अब आपने क्या करना है, पुदीना आपने इस्तेमाल करना है, पुदीना खुश्क आपने इस्तेमाल करना है। पुदीने की पत्तियाँ लाएं और सबसे पहले इनको धो लें, रेत वगैरह निकालें, मिट्टी निकालें। इसके बाद आपने खुश्क कर लें साए में। इसके बाद जो है आपने इस दवा का इस्तेमाल करना है, वो कैसे ये मैं आपको बता रही हूँ। इसके बाद जो है आपने धनिया, खुश्क धनिया जिसे कशनीज़ भी कहा जाता है, खुश्क धनिया आपके किचन में मौजूद है, इसको आपने इस्तेमाल करना है और देसी अजवाइन का इस्तेमाल करना है। ये सब चीज़ें जो है आपने घर लाकर साफ़ करनी है। और इसके बाद सौंफ आपने लेनी है, सौंफ भी आपके किचन में मौजूद है, इसका भी आपने सफाई करके इसका इस्तेमाल में लाना है। और अदरक सूखी हुई सौंठ जिसको कहा जाता है ये भी आपने ले ली है। अदरक को सुखा लेना घर में, अगर नहीं तो कोई बात नहीं अपन सार की दुकान से भी ले सकते हैं। ठीक है जी, ये चीज़ें आपकी हो गई। इसके बाद आपने इनकी क्वांटिटी मैं बताती हूँ कि आपने कितनी क्वांटिटी में चीज़ें लेनी है जो कि आपके गैस का मसला हल हो जाए।
देसी अजवाइन आपने 50 ग्राम लेनी है, सौंठ आपने 50 ग्राम लेनी है, पुदीना खुश्क जो मैंने दिखाया आपको 100 ग्राम आपने लेना है, सौंफ जो है आपने 50 ग्राम लेनी है, स्याह नमक आपने जो है 5 ग्राम लेना है, स्याह नमक। ठीक है जी, 5 ग्राम स्याह नमक लेकर आपने सबका पाउडर बनाना है। अगर आपको ब्लड प्रेशर के मरीज़ हैं तो वो नमक ना डालें और बाकी जो है सब चीज़ें आप डाल सकते हैं। इन सब का आपने पाउडर बनाना है। पाउडर बनाने के बाद आपने खुश्क बरनी में रख लेना है, कांच की बरनी में रखिएगा। उसके बाद जो है आपने दोपहर खाने के बाद और रात खाने के बाद आपने आधा चम्मच आपने इसका दवाई का इस्तेमाल करना है। रोज़ाना आपने खाना है। 1 महीना आप इस्तेमाल करेंगे, अब इंशाल्लाह ताला जो है आपकी गैस ख़त्म हो जाएगी। आपको डकारें ना जो अजीब किस्म की आ रही हैं, बदबूदार डकारें आ रही हैं, वो नहीं आएंगी। ये सारा मसला आपका हल हो जाएगा इस दवा से। इंशाल्लाह ताला आपको बहुत जल्द रिजल्ट मिलने वाला है, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। आप ये मेरा नुस्खा इस्तेमाल करें, दुआ में याद रखिएगा। जो लोग भी परेशान हैं इस बीमारी में, उन लोगों को बताइएगा ताकि वो भी लोग जो है इस मेरे नुस्खे से फ़ायदा हासिल कर सकें और आपके लिए दुआ को बन जाएं। तो फिर मिलते हैं नई वीडियो में इंशाल्लाह ताला। ज़िंदगी रही तो अल्लाह हाफिज़।